नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले में खराश, जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द का होना, सर में दर्द का होना, गले में खराश, गले का बंद हो जाना, गले में दर्द होना और कुछ खाया ना जाना, ये तमाम मसाइल हैं जो आजकल हर घर में हैं और सब लोग इससे बहुत परेशान हैं क्योंकि मेडिसिन से ये ठीक नहीं हो पा रहा। तो मैंने भी कुछ घर में अपने लिए ट्राई किया जब मेरा गला जो बिल्कुल बंद हो चुका था। सो मैंने ये कहवा ट्राई किया जिसके मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदे जो हैं नज़र आए, तो मैंने आपके साथ शेयर किया क्योंकि आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली। तो 3 मिनट की वीडियो है, लाज़मी देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी साबित होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं अपने यूट्यूब चैनल ब्लॉसम लाइफस्टाइल पर अपने तमाम देखने वालों को वेलकम करती हूँ, खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं तो ठीक नहीं थी, इसलिए मैं बहुत दिनों के बाद वॉइस ओवर कर रही हूँ क्योंकि मेरा गला जो है बिल्कुल बंद था, बुखार भी था और मैं बीमार थी। आप जिन लोगों ने मेरी वॉइस सुनी है वो जानते हैं कि आज तो मेरी वॉइस बहुत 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 ठीक हो चुकी है। और किस चीज़ से ठीक हुई है वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, क्योंकि आप है मेरी यूट्यूब फैमिली और आप में से भी अगर किसी का गला ख़राब है, कोई परेशान है, जिस्म में दर्द है, तो ये जो कहवा मैं बनाने लगी हूँ आप लोग ज़रूर यूज़ करें। आप सामने देख लें, अदरक, सौंफ, दालचीनी और गुड़ हमें चाहिए इसको बनाने के लिए। तो हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं साथ साथ आपको मिकदार भी बता देती हूँ। यहाँ पर 2 गिलास पानी मैंने लिया है 2 कप कहवा बनाने के लिए। इसमें 3 पीस मैं अदरक के डाल के इसको ढक के कुछ देर पकने दूँगी। कुछ देर हम इसको पकने देंगे और फिर उसके बाद हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। दालचीनी के 4 जो हैं वो स्टिक्स वो डाली हैं, थोड़े से सौंफ हैं और थोड़ा सा गुड़ है। अगर आप गुड़ ना डालना चाहें तो आप इसमें हनी ऐड कर दें। अगर हनी ना हो तो फिर आप इसमें इसको वैसे ही पी लें। आप इसमें चीनी बिल्कुल ऐड ना कीजिएगा, चीनी वैसे भी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। फिर भी आप ऐड करना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। हमारा कहवा जो है इसको हमने इतना पकाना है कि ये गिलास था तो कप रह जाए, इतना हमने इसको पका लेना है। पकाने के बाद मैंने इसको छाना है और कप में निकाल लिया है। ये इंतहाई मुफीद कहवा है। अगर आपके गला नहीं भी ख़राब, आपको बुखार नहीं भी है, तो भी आप इस मौसम में इसको यूज़ करें तो आप इन तमाम बीमारियों से बचे रहेंगे, आप भी, आपके बच्चे भी। अगर बच्चे इसको ना पिएँ तो आप यही चीज़ें चाय में शामिल करें, आपके बच्चों को पता भी नहीं चलेगा। अगर फिर भी पता चल जाता है तो आप जो है सौंफ को अवॉइड कर दें, अदरक थोड़ी सी और दालचीनी आप चाय में ऐड कर दें। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी और आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद भी साबित होगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कहवा कैसा लगा। दुआओं में याद रखिएगा और दुआ करती हूँ अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को ठीक रखे, सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ अल्लाह हाफ़िज़।